बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आज की इस वीडियो में शबान के चांद को देख कर सुरज का एक ऐसा खूबसूरत और बाबरकत वजीफा आपको बताऊँगा कि इस वजीफे को करने वाले घरों का बच्चा बच्चा अर बन जाएगा इन ताला प्यारे दोस्तों ये बात सुनने में तो हो सकता है कि आपको काफ़ी अजीब लग रही हो कि घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा लेकिन मैं आपको बता दूं कि शबानम इस्लामी साल का वो महीना है कि जिसको हमारे प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना महीना करार फरमाया है कि शबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह इज़्ज़त का महीना है तो जो जो मेरी माएँ बहनें बेटियाँ और मेरे भाई परेशान हाल हैं मुसीबतों परेशानियों और दुखों में घिरे हुए हैं इनके लिए खुशखबरी है कि हमारे प्यारे आका नबी करीम अलैहि वसल्लम का महीना आज शुरू हो गया है तो आज शबान का चांद नज़र आते ही और नबी करीम वसल्लम का महीना शुरू होते ही सुरज कोसर का ये अमल करने की तोफीक सिर्फ और सिर्फ खुशकिस्मत लोगों को ही होगी प्यारे दोस्तों मुअज्जम का माह मुबारक वो इस्लामी महीना है कि जिसमें इंसान की तकदीर के फैसले किए जाते हैं क्योंकि माह शबान में ही रज दौलत नसीब शादी ब्याह और इंसान के साल भर के तमाम मामलत लिखे जाते हैं तो ये ऐसा बबरकत महीना है कि अगर आप प्यारे नबी अलैहि वसल्लम के इस बाबरकत महीने का चांद देखते ही सूरह कौसर को इस तरीके से पढ़ लेते हैं जो इस वीडियो में बताया जाएगा तो इंशाल्लाह आपका सोया हुआ नसीब भी जाग जाएगा प्यारे दोस्तों बड़े बड़े लोग कोसर के इस वजीफे की बरकत से कामयाबियों और कामरानियों की मनाजिल तय करते हैं क्योंकि सूरह कौसर ऐसी मुबारक सूरा है जो कि इंसान के तमाम मसाइल का हल है और ये ऐसी सूरत है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे महबूब को तब तोहफ़े में पेश फरमाई जब कुफ़ार ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबतर यानी बेनसला कहते थे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सरा कोसर का तोहफ़ा देकर गोया नबी करीम सो दोहरी खुशखबरी अनायत फरमा दी जिनमें से एक तो ये है कि आपकी नस्ल हमेशा आबाद रहेगी जबकि आपका दुश्मन ही बे नामो नशान रहेगा और साथ ही ये भी फरमा दिया कि हमने आपको खैर कसीर अता फरमा दी है सुबह अल्लाह प्यारे दोस्तों ज़रा सोचिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के, रब के खैर कसीर के पेगाम का अमल इस वक्त किया जाए जबकि अल्लाह रबुल्ज़्ज़्ज़्त इंसान का नसीब लिखने का इरादा फरमाता हो तो ज़रा सोचिए कि इसकी बरकत से इंसान क्या कुछ हासिल नहीं कर सकता बुजुर्गान दीन तो सूरा कोसर के बारे में यहाँ तक फरमाते हैं कि यही वो सूरा है जो तकदीर के बंद तालों को खोल देती है यही वो सूरा है जो इंसान की तकदीर के फैसले करवा देती है और ख़ास तौर से उस वक्त सूरा कोसर को पढ़ना कि जब इंसान का नसीब लिखा जा रहा हो तो प्यारे दोस्तों अगर आप भी इस बाबरकत महीने में अपने नसीब में बेपनाह रिज लिखवाना चाहते हैं अपने नसीब में औलाद की खुशियाँ लिखवाना चाहते हैं और अपनी पसंद का नसीब लिखवाना चाहते हैं तो आज शब माह शबान का चांद नज़र आते ही ये वजीफ़ा ज़रूर कर लेना यानी यह महीना शुरू होते ही आप ये वजीफा जरूर पढ़ लेना अगर किसी मजबूरी के तहत ये वजीफ़ा चांद के नमोदार होने के साथ ही ना कर सकें तो पूरी रात मौजूद है रात के किसी भी पहर ये वजीफा कर सकते हैं अगले दिन भी ये वजीफा कर सकते हैं हमारे अकाबरीन के नज़दीक सबसे बेहतर अमल तो यही है कि चांद देख कर ही ये अमल किया जाए लेकिन बहरहाल आप अपनी किसी मजबूरी के सबब शबान के महीने की पहली तारीख में शाम तक यानी मगरब के वक्त तक ये वजीफा कर सकते हैं प्यारे दोस्तों मेरे कहने पर आज की शब शबानुल शबानब नमाज मगरब तक ये वजीफा जिंदगी में बस एक बार करके देख लीजिए आप ज़िंदगी भर मुझे दुआएं देंगे प्यारे दोस्तों आज का ये वजीफ़ा मेरी उन माँओं बहनों भाइयों और बेटियों के लिए है जो परेशान हाल हैं जो मुसीबत में हैं जो दुखियारे हैं जो परेशान हैं जो तंग दस्त हैं जिनके घरों में एक वक्त का खाना है तो दूसरे वक्त के लिए वो परेशान हैं जिनके घर में जवान बेटियां हैं अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे तो ऐसी बेटियां खुद ये अमल कर लें या उनके माँ बाप ये अमल कर लें रिश्ता खुद चल कर उनके घर आएगा और अच्छी जगह उनकी शादी हो जाएगी इन लोगों के कारोबार नज़र बद हसद और जादू टूने की नज़र हो चुके हैं यानी जिनके चलते कारोबार तबाह हो चुके हैं तो जान लीजिए कि मेरा रब जिसने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि से खैर कसीर का वादा फरमाया है वो बड़ा ही रहमान और रहीम है वो जब इंसान को दौलतें देने पर आता है तो अपनी रहमतों और बरक़तों की बारिशें निछावर करता है तो प्यारे दोस्तों ये वजीफा इस तरह से करना है कि जब भी शबान का चांद नज़र आ जाए या जब भी आपको चांद की खबर मिल जाए या फिर मगरब के बाद पूरी रात का वक्त आपके पास मौजूद है बल्कि अगले दिन यानी शबान का पूरा दिन भी आपके पास मौजूद है ये अमल लाजमी करना है इस अमल के लिए सबसे पहले वजू कर लीजिए फिर नमाज पर खाना काबा की जानब रुख करके बैठ जाएं और एक मरतबा दरुद शरीफ पढ़ लें सिर्फ एक मरतबा दरुद शरीफ भी काफ़ी है लेकिन कोशिश करें कि द्रुद इब्राहिमी पढ़ा जाए लेकिन अगर कोई मजबूरी हो तो कोई सा मुख्तसर दरूद पढ़ सकते हैं प्यारे दोस्तों अमल का तरीका बता रहा हूँ जो हमारे अकाबरीन ने फरमाया है वैसे ही आपको बयान करूँगा और यह हमारा आजमदा और सौ फीसद गारंटी वाला अमल है बारहा का मुजरब अमल है पूरे गौर और ध्यान से इस अमल के बारे में जान लीजिएगा ताकि अमल करते वक्त कोई परेशानी और उलझन ना हो तो जान लीजिए कि एक बार इब्राहिमी पढ़कर वजीफे का आगाज कीजिए दुद शरीफ पढ़ने में अपनी हाजत का तवुर जरूर कर लेना यानी अपने मकसद की नीयत कर लेना क्योंकि आज कबूलियत की घड़ी है क्योंकि आज इस महीने का चांद नज़र आते ही नसीब लिखा जाएगा रिज्क और दौलत की तकसीम की जाएगी और क्या आप ये नहीं चाहेंगे कि वो रब कायन जो समंदर की तह में एक वहील मछली को हर रोज़ सैकड़ों मन के हिसाब से रज़ अता करता है वो आपको भी इतना रज़ अता फरमा देगा कि फिर कभी आपको किसी की मोहताजी नहीं करनी पड़ेगी आपके ऐसे मसाइल हल होंगे जिनको लेकर आप अगले पूरे साल परेशान रहने वाले हैं या फिर आपकी ऐसी दरीना ख्वाहिश जिसने आपको बेकरार कर रखा है तो अल्लाह रबुल्ज़्ज़्ज़्त के ख़जानों में भला किस चीज़ की कमी है बस अपनी नीयत कीजिए कि आप ये अमल किस हाजत या किस मकसद के लिए कर रहे हैं जो लोग कराए के घरों में रहते हैं अपना ज़ाती घर मांगोगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस वजीफे की बरकत से आपके नसीब में अपना जतीी घर लिख देंगे जो बहन भाई बे उलाद हैं बेटा मांग लें या बेटी अल्लाह इज़्ज़त इस वजीफ़े की बरकत से आपके नसीब में वो लिख देगा यानी आप मांगते चले जाएंगे और मेरा रब आपको देता चला जाएगा क्योंकि यह नसीब को लिखने की रात है यह इंसानों की हाजतें पूरी करने की रात है तो प्यारे दोस्तों इब्राहिमी पढ़ने के बाद आपने फ़ौरी तौर पर रजीम पढ़ लेना है फिर एक बार रहमानिर रहीम पढ़कर इस बबरकत वजीफ़े का आगाज़ करना है तो बिस्मिल्लाह शरीफ़ पढ़ने के बाद अपनी आँखों को बंद कर लें और यूं गुमान कर लें कि जैसे इस दुनिया से आपका तल्लु ख़त्म हो चुका है और पूरे ध्यान और तोज्जो से आपने अल्लाह रबुल्ज़्त के दो नामों का वजीफा करना है वो नाम है या रज़ाकु या फताहू प्यारे दोस्तों या रज़ाकु अल्लाह का ऐसा नाम है कि जिसकी बरकत से अल्लाह रबुल्ज़त रिज़ के तीन सौ दरवाज़ों को अपने बंदों के लिए खोल देता है और याद रखें कि या फताहो ऐसा नाम है कि जिसकी कसम खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खाई और फरमाया कि जो कोई मेरे इस नाम को पढ़कर मुझसे मांगे तो मैं उसे उसकी सोच से ज़्यादा अता करूँगा तो याद रहे कि दिल में कामल ईमान हो कि आज कबूलियत की घड़ी आ चुकी है और हमारा रब झोलियाँ भर भर कर अता कर रहा है तो आपने अल्लाह इज़्ज़त के ये दो नाम सिर्फ ग्यारह ारह मरतबा पढ़ने हैं यानी आपने यूँ कहा यार जाकू या, या फ़ताहू तो ये एक बार हो गया ऐसे ही ग्यारह मरतबा पढ़ने और ये यहहन में रखें कि अल्लाह के अल्ला की ये दो नाम पढ़ने से आपके घर पर रिज्क और रहमतों की बारिश नाजिल हो जाएगी इन तो अल्लाह के ये दो नाम पढ़ने के बाद आपने सुर का वो अमल करना है जो आपकी ज़िंदगी को बदलने वाला है प्यारे दोस्तों जहन में रखें कि यही वो अमल है जो आपको करोड़ों अरबों पति बना देगा आपकी हर मुश्किल हर परेशानी को आसान फरमा देगा आपके लिए रिज दौलत रहमत बरकत और खुशहालियों के दरवाज़े खोल देगा तो प्यारे दोस्तों आपने सुरा कोसर को पंद्रह मरतबा इस अमल के दौरान पढ़ना है नहायत ही मुख्तसर शुरा मुबारक है और सिर्फ पाँच मिनट में आप पंद्रह मरतबा शुर कोसर को पढ़ सकते हैं बस ख्याल ये रखें कि जब ये शरा कौशर पढ़ रहे हों तो इस दौरान अपनी हाजत अपने दिल और दिमाग में रखें और याद रखें कि जो भी अल्लाह पाक से मांगेंगे वो ज़रूर आपको मिल जाएगा इन प्यारे दोस्तों सुरा कोशर को पंद्रह मरतबा पढ़ने के बाद एक छोटी सी कुरानी आयक है नेमल वकील इसे आयत मुबारक को आपने ग्यारह मरतबा पढ़ना है और इसके बाद फिर से एक मरतबा द्रुद पाक पढ़ लीजिए और ये आपका पूरा अमल मुकम्मल हो जाएगा यकीन कीजिए कि अगर एक मरतबा आप पूरे खुशुओ खजुओं के साथ शबान का चांद देख कर अगले दिन या उससे अगले दिन ये अमल करेंगे तो इनशा इस अमल के ऐसे ऐसे फवाद हासिल होंगे कि आप ये अमल अपने हर भाई बहन को ज़रूर बताएँगे शबान का चाँद देखने की घड़ी दरअसल कबूलियत की घड़ी है और इस कबूलियत की घड़ी में आप चाहें तो अपनी हजात की एक लंबी लिस्ट अपने सामने रख कर ये अमल करें इन श्ला आपको आपकी तमाम हजा पूरी होती नज़र आएँगी फिर से समझ लें कि सबसे पहले वजू करना है फिर जय नमाज पर बैठ कर एक मरतबा तीन मरतबा पाँच मरतबा या सात मरतबा द्रूद शरीफ पढ़ लें इसके बाद अल्लाह के दो नाम ग्यारह बार पढ़ने हैं नाम ये हैं या रज़ाकू या फ़ताह इसके बाद पंद्रह मरतबा शुरु कौसर और फिर ग्यारह मरतबा आयत करीमा हसबून ला वकील पढ़ कर जितनी तदाद में द्रुद पाक शुरू में पढ़ा उतनी ही आखिर में पढ़ें इसके अलावा भी मैंने कुछ बत, बातें बताईं इनको भी जहन में रखें तो अब कुछ मेरे दोस्त ये कहेंगे कि आपने इस मुख्तर वजीफ़े को बताने में इतना वक्त लगाया तो मैं ये कहता हूँ कि यह वजीफ़ा ऐसा मुज़रब और बाबरकत वजीफ़ा है कि मैं घंटों लगा कर भी इसकी बरकतें आपको गनवा नहीं सकता बस एक कोशिश की है कि इस वजीफे की फ़ज़ीलत और बरकत जानने के बाद आपके दिल में इस अमल को करने की ख्वाहिश पैदा हो और फिर आप इसकी बरकतें अपनी आँखों से खुद देखें अल्लाह रब्बुल रबुल्ज़त से दुआ है कि निकी की बात को सुनने समझने और इस पर अमल करने की ताकत और तफ्क अता फरमाए मेरा सुनाना आपका सुनना अपनी बारगाह इलाही में कबूल और मंजूर फरमाए आमीन या रब्बुल अला